नमस्कार मित्रों। पाकशाला की आज पाठशाला में आपने देखा कैसे पिज़्ज़ा बना रहे हैं। पिज़्ज़ा जनरली हम देखते हैं या तो बड़े बड़े स्टोर से लाया जाता है या माइक्रोवेव के थ्रू बनाया जाता है, लेकिन आज आपकी शिक्षक श्रीमती रितु गर्ग ने यह पिज़्ज़ा किसी माइक्रोवेव के बिना केवल तवा, इलेक्ट्रिक एवं चूल्हे को यूज करके बनाया है। देखिए कितना ही सुंदर, अच्छा, आकर्षक पिज़्ज़ा लग रहा है जो सभी बच्चों को पसंद आया। उम्मीद है इसकी रेसिपी आप जानेंगे तथा घर में बच्चों के साथ इसका प्रयोग करेंगे।